घने जंगल में ऊंचे पहाड़ों के बीच एक छोटी चिड़िया रहती थी। उसका नाम था चीकू और उसके सपने बहुत बड़े थे। चीकू छोटा सा भूरे रंग का साधारण पक्षी था जिसे जंगल के बाकी पक्षी अक्सर नज़रअंदाज कर देते थे। लेकिन चीकू के दिल में एक खास चीज़ थी, दूर दूर की जगहों को देखने का सपना। जंगल से गुजरने वाले प्रवासी पक्षी सुनहरे रेगिस्तान, चांदी जैसे समुद्र और अनंत आसमान की कहानियां सुनाते थे। हर रात चीकू धीरे से खुद से कहता, एक दिन मैं भी वो सारी जगह देखूंगा। लेकिन जब बाकी पक्षी उसका सपना सुनते तो जोर से हंसने लगते। तू पहाड़ पार करेगा, कौवा हंसते हुए बोला। तू तो पेड़ों से ऊपर भी मुश्किल से उड़ पाता है। जो है उसी में खुश रहो, ऐसे सपने खतरनाक होते हैं, कबूतर बोला। कुछ समय तक चीकू ने उनकी बातों पर विश्वास कर लिया और उसके सपने धीरे धीरे शांत होने लगे। एक सुनहरी सुबह जब जंगल रोशनी से चमक रहा था, तभी कुछ अनोखा हुआ। एक घायलबाज अचानक चीकू के पेड़ के पास गिर पड़ा। उसके पंख जले और घायल थे। चीकू तुरंत नीचे आया और पत्ते व जड़ी बूटियां इकट्ठी करने लगा ताकि उसकी मदद कर सके। कई दिनों तक चीकू ने धैर्य से बाज की देखभाल की, भले ही वह शुरू में चुप और घमंडी था। आखिरकार बाज नरम पड़ गया और उसने चीकू से पूछा, तुम मेरी मदद क्यों कर रहे हो? क्योंकि तुम्हें मदद की जरूरत थी, चीकू ने सादगी से जवाब दिया। जब बाज ठीक हो गया तो उसने चीकू को सम्मान और प्रशंसा से देखा। तुम छोटे हो लेकिन तुम्हारा दिल बहुत मजबूत है। तुम मुझे एक बहादुर चिड़िया की याद दिलाते हो। बाज ने चीकू को एक चिड़िया की कहानी सुनाई जिसने अकेले जलता हुआ रेगिस्तान पार किया था। उसके पास न नक्शा था, न कोई रास्ता दिखाने वाला, बस खुद पर भरोसा था। जाने से पहले बाज ने चीकू को एक खास पंख दिया, चांदी जैसा और सिरा लाल। यह आग का पंख है, याद रखना तुम्हारा आकार तुम्हारी ताकत तय नहीं करता। उस रात चीकू सो नहीं पाया। कहानी और पंख ने उसके सपनों को जगा दिया। अगली सुबह चीकू ने बीज बांधे, पंख को पैर से बांधा और पहाड़ों की ओर देखा। दिल में हिम्मत लेकर चीकू ने ऊंचे पहाड़ों की ओर उड़ान भर दी। जल्द ही हवाएं तेज हो गईं और उसके मन में डर की आवाजें गूंजने लगीं। एक तेज झोंके ने उसे पहाड़ की चट्टान पर गिरा दिया। शायद वे सही थे, चीकू फुसफुसाया, शायद सपने सच में खतरनाक होते हैं। तभी उसे अपने पैर से बंधा पंख महसूस हुआ जो हल्का चमक रहा था। ताकत पहले से तुम्हारे अंदर है। उसे बाज की बात याद आई। मैं छोटा जरूर हूँ लेकिन कमजोर नहीं हूँ, चीकू ने हिम्मत से कहा। कई दिन बीत गए। चीकू बर्फ, ठंडी हवा और पतली हवा से लड़ता रहा। आखिर एक सुबह वह आखिरी पहाड़ी पार कर गया और बादल हट गए। उसके सामने सुनहरे खेत, चमकती नदियां और रंगीन जंगल फैले थे। चीकू समझ गया कि उसने सच में पहाड़ पार कर लिए हैं। नई जगह के पक्षी उसकी कहानी हैरानी से सुनते थे। वे उसकी हिम्मत की तारीफ करते और उस पंख के बारे में पूछते। चीकू मुस्कुराकर कहता, ताकत मेरे पंखों में नहीं थी, असल ताकत तो हमेशा मेरे अंदर ही थी। कई मौसमों बाद चीकू अपने पुराने जंगल में लौटा। अब वह समझदार और मजबूत था। हर शाम छोटे पक्षी उसकी कहानियां सुनने के लिए उसके पास इकट्ठा होते। चीकू उन्हें हिम्मत, विश्वास, तूफान और आसमान की बातें बताता और हर कहानी के अंत में वह एक ही बात कहता, तुम्हें सबसे बड़ा या ताकतवर होने की जरूरत नहीं, बस खुद पर विश्वास होना चाहिए। क्योंकि दुनिया की सबसे बड़ी ताकत वही है जो तुम्हारे अंदर होती है।